हर हर महादेव। मैं लवी शर्मा सदगुरु भोलेनाथ चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। और आज मैं आपके लिए एक नई जानकारी लेके आया हूं। एक यक्षिणी की साधना लेके आया हूं जो 11 दिनों के अंदर आपके पास आ जाती है। आपके कान में आवाज देने लग जाती है। भूत भविष्य वर्तमान तीनों चीज बताने लग जाती है। और मैंने भी ये साधना खुद की थी, लेकिन ये यक्षिणी मेरे ऊपर चली नहीं थी। मैंने क्या गलती की थी और क्यों मेरे ऊपर नहीं चली थी, वो हर एक चीज वीडियो में बताऊंगा। और आपको क्या गलती नहीं करनी है वो भी मैं वीडियो में बताऊंगा। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें, साधना सिद्धि के क्षेत्र में आगे बढ़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर किसी टॉपिक से रिलेटेड वीडियो बनवाना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। अगर आपका टॉपिक मुझे इंटरेस्टिंग लगा तो उस पर मैं वीडियो जरूर बनाऊंगा। और वीडियो को लास्ट तक देखना, तभी जाके कुछ समझ में आएगा। तो अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इस विधि विधान में आपको ज्यादा नहीं पढ़ना है। सिर्फ आपको जो मैं मंत्र बताऊंगा इसकी 2 माला करनी है, सुबह शाम। और सबसे पहले इसमें आपको ना ही कोई दीपक जलाना है। आपको सिर्फ सुगंधित चीज रखनी है, जो चीज मतलब जिस चीज से सुगंध आए। जैसे आपको अगरबत्ती लगानी है और साथ ही में इत्र रखना है। क्योंकि जो ये यक्षिणियां, अप्सराएं, भूत, जिन, ये चीज होते हैं, ये मतलब महकने वाली चीजों से ज्यादा अट्रैक्ट होते हैं। जैसे इत्र हो गए, हम बोलते हैं ना, इत्र लगा के कहीं बाहर नहीं जाना चाहिए, या मीठा खा के कहीं बाहर नहीं जाना चाहिए, या कोई ऐसी चीज हो जिससे मतलब बोलते हैं ना सुगंध आए, वो चीज लगा के बाहर नहीं जाना चाहिए। क्योंकि ये इन चीजों से अट्रैक्ट होते हैं। और आपको क्या करना, अगर आपके ऊपर पहले से ही किसी देवता की कृपा है, किसी इष्ट महाराज की कृपा है, तो ये आपके सानिध्य में नहीं चलेगी। अगर आपके ऊपर इष्ट की कृपा आप तामसिक रूप से पूजते हो, तभी आपके ऊपर चल जाएगी। तो सबसे पहले मैं बात अपनी बताता हूँ, ये मेरे ऊपर क्यों नहीं चली थी। क्योंकि जब मैंने 11 दिन की साधना की थी, तो उस दौरान मेरे ऊपर हनुमान जी महाराज की बहुत अच्छी कृपा थी। लेकिन मेरे पास जो यक्षिणी आई थी, वो आके बोली थी ब्रह्मचर्य खंडित करवाने की बात। तो जो हनुमान जी महाराज को, मेरे इष्ट महाराज को पसंद नहीं थी, तो मुझे बाबा ने बताया उसको मार के भगा दिया था। लेकिन अगर आप तामसिक रूप से अपने देवता की पूजा करते हो तो आपके ऊपर 100% चल सकती है। या दूसरी बात, अगर आप अपने देवता को मना लो। और इस केस में मैंने भी अपने देवता को मनाने की कोशिश की थी, लेकिन मेरा देवता मानना नहीं था। लेकिन आपको अपने देवता को पहले ही अरदास करके रखनी है कि मैं ऐसे ऐसे करके यक्षिणी साधना कर रहा हूँ। अगर कोई यक्षिणी आए तो उसको मारना नहीं है, भगाना नहीं है। पहले ही आपको अपने इष्ट महाराज से, आपके पास जो भी सिद्धियां हो, दूत हो, उनसे कृपा करनी है, उनसे अरदास करनी है, तभी जाके इस मंत्र का जाप करना है। आपको 11 दिन रेगुलर संकल्पित साधना करनी है। आपको अपने राइट हैंड में जल लेना है और यक्षिणी का नाम लेके, और जो मैं मंत्र बताऊंगा मंत्र बोल के, आपको अपना पूरा नाम बोलना है, आपके घर परिवार का नाम बोलना है, और आपका जो एड्रेस है प्रॉपर एड्रेस बोल के आपको यक्षिणी को बुलाना है। आपको बोलना मैं आपके नाम का संकल्प उठा रहा हूँ 11 दिन का। कृपया संकल्प को स्वीकार करें, मेरे पास आए, मेरे कान में भूत भविष्य वर्तमान बताएं। इतना सा बोल के आपको 11 दिन तक मंत्र का जाप करना। मंत्र है ओम यक्ष यक्ष देहि देहि देव देव यक्षिणे कर्ण वार्ता वार्ता देहि देहि स्वाहा। इस मंत्र का आपको जाप करना है। थोड़ा सा बड़ा मंत्र है, इसलिए आपको 2 माला इसकी जाप करनी है। एक सुबह करनी है, एक शाम को करनी है। आपको 11 दिन के अंदर सपने के अंदर पता लग जाएगा आपके पास यक्षिणी आ गई है। आपको मतलब बोलते ना 11वें दिन भी पूरे नहीं होने देंगे, आपके सामने ही आके खड़ी हो जाएगी। लेकिन किसी गुरु के सानिध्य में रह के करना, और किसी जानकार व्यक्ति से पूछ के करना। मेरा काम जानकारी देना है। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें। जय जय श्री राम।